तो गाइस गेयर बक्सा पूरा प्रॉपर उतार दिया, आप देख रहे होंगे पछाड़ का गेयर बक्सा। इसमें आप देख भी रहे होंगे पानी आ रखा है, पूरा जंग जंग हो गया है, ये सारा पानी है। आप देखो नीचे भी देख रहे होंगे पानी है। और ये कहाँ से गया ये भी अभी हमें चेक करना है प्रॉपर, क्या इसके ऑयल कूलर से पानी तो नहीं आया कहीं, ये भी हमें चेक करना है। उसका फ्राई व्हील आपको दिखा देते हैं प्रॉपर। तो आप देख रहे होंगे फ्राई व्हील इसका ये रहा पूरा। अब फ्राई व्हील अभी हम खोलेंगे, इसकी चाल चेक करेंगे, क्या इसमें क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं, क्यों आवाज़ कर रहा था, ये भी आपको दिखाते हैं वीडियो में। तो अभी ये पार्ट फ्राई व्हील और गेयर दोनों ही बाहर निकाल दिया हमने। तो मिलते हैं अगले स्टेप अगली वीडियो के साथ। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। इससे गया होगा पानी। तो अभी ऑयल कूलर भी हम इसका चेक करेंगे, इसका ट्रांसमिशन फ़िल्टर भी चेंज करेंगे। इससे ही जाएगा सीधे। हाँ